रहा है, क्या करे, कांदा ही तो। देख रहा वो उसकी सीट वो लेके रखा है, उसपे एक बार भी नहीं बैठा है आज तक। मैं इसको बोला मेरे को दे दे, तो दे रहा भी नहीं वो है भाई कब मांगा बे, तू कुछ भी बोलता है साला। उस दिन बोला क्या? तो बोलता है हाँ, तो मैं किस में बैठूंगा, और खुद देख किस में बैठा है अभी। शर्म तो ये बेशरम तूने साला शायद तब कांदा। तब हुआ होगा जब मैं अबे गाइस ये कुलचा कैसे है? कुलचा एक काम कर, चाकू ले डाल दे बीच में और पूरा फाड़ दे। अबे तो वही कर रहा हूँ कब से, फाड़ा फाड़ी। गिरे अच्छा। गिरे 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 गिरे। स्ट्रीम पे कर रहे क्या ये? हाँ कैसिया हाँ? चला रहा है, कैसिया चला रहा है, देख रहा है। मेरे उसमें मॉडल की स्ट्रीम लगाऊं, लगा दे। अनबॉक्सिंग मॉडल। हाँ हाँ। लगा लगा रेड मार दे। मैं इस पे चैनल पे रेड मारूं? रुक, बस अपना भाई तुमसे है, बात कैसे करूंगा? एक एक आदमी का रेट बहुत बड़ा, हम्म। और ठीक अपने है ही चलो मार दे मॉडल तो। पे चलो गाइस मॉडल पे रेड मारते, चलो बच्चे को थोड़े सब्सक्राइबर देके आते, चलो। खुल गया। नहीं पहले मैं देख लेता हूँ फिर रेड मारता हूँ। खुल रहा नहीं है, एक इससे बॉक्स नहीं खुल रहा है। Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Shout out to Rick. शाउट आउट टू रिक। भाई इससे एक डब्बा नहीं खुल रहा है यार, ये बंदा है Uh, कि मजाक है। ये उन्होंने वो पूरा लिख के दिया है। इतनी देर में तो मैं खोल भी देता अभी क्या? डब्बा। यार क्या बाप दिख रहा अभी हम लोग में डीले दिखाया है बे। है। ये क्या वही चीज? अभी स्ट्रीम तक डिले कर रहा है। सॉरी सर, स्ट्रीम डिले के लिए हमें तो अरे यार तुम तो इधर भी सुन रहे हो। लॉल। चला भी रहा है और दिखा भी नहीं रहा है। ओपी। अलग है यार। Here, the silver play button. गोल्ड का है मॉडल, ए मॉडल खुल गया तो देखना कैसा खुल करता गया, है। देखना एकदम अचीवमेंट ले लिया। जैसे कि बटाटा मिल गया। हाँ आपका हम दिल तोड़ेंगे। एक और खतरनाक सी चीज आई है। गोल्ड प्ले बटन भी है बे इसका, झूठ बोल रहा है, मेरे को पता है ना। देख डायमंड भी ना निकालते कहीं। तो और एक चीज आ चुकी है। यार स्लो स्लो उसमें यार, ढीले में ढीले मजा नहीं आ रही है, ढीले प्रॉब्लम दे रहा है। ए प्रिविलेज है तू, जो मेरा पहले सुन रहा है। Now the big one. क्या खुश हो रहा है देख। तेरा आएगा ना, खुशी होगी देखो। वो भाई क्या बटन है यार। क्या लग रहा है यार, मस्त लग रहा है। क्या कॉन्ग्रेचुलेशन भाई। भाई थैंक यू निकन, थैंक यू यार। सदा साथ खेलते रहे हम लोग। बस। हमारी ये कम है। डायमंड भी आएगा छोटे, तेरा डायमंड भी आएगा। तुम जियो 15 साल के ये देख, ये दिनों देख में। कितना कम जिया, ये देख रहे हो तुम लोग, मरवाना चाहते हैं मेरे को, फटाक 15 में फट। मार अबे रहा है देख। अबे देखना 40 साल का तो हो गया बुड्ढा, और कितना जिएगा कौन हो गया 40 साल का, क्या बोल रहा तू बुड्ढे। और एक खोल, जल्दी जल्दी खोल बे, गोल्ड वाला, मेरे को गोल्ड देखने का है। है? तो भाई साहब डे। मोटर मेरा नाम नहीं चेंज हो रहा है बे, लिख के आ रहा है चेंज टू रिसेंटली। क्या लिखा? हाँ वो टाइम, एक सील नहीं टूटा तेरे से, नमन डुबाएगा, नाम डुबाएगा, ए थगवा। हाँ ये मॉडल। ह्यूज बे, बड़ा है ये, वो बहुत बड़ा है ये वाला पैकिंग।
ये उससे बड़ा है गोल्ड? अबे बड़ा है बहुत बड़ा उससे? है बे, बहुत। अच्छा बहुत बड़ा है, ठीक है। मैं क्या बोल रहा, सुन ना, नाम कब चेंज होएगा मॉडल मेरा? 90 डेज होता है शायद, या फिर एक टेक्निक है, अरे वो ट्रिक मैं तेरे को बताता हूँ। नहीं। एक ट्रिक हाँ है, मेरे को। वो हाँ बता ना। ये चेंज करना पड़ता है अपना, क्या बोलते तू हैं मेरे को बाद में बता, अभी सबके सामने मत बता, सबको भाई। ट्रिक पता चल जाएगी। अबे तो उसमें क्या है, हम कोई हम मस्ती कर स्विच रहा हूँ विच मैं। यूज करके कुछ ये कर रहा है प्रमोट। ठीक है, पहले तू डब्बा खोल। मेरे को गोल्ड प्ले बटन देखना है। मॉडल कल मैं आ रहा तेरे से मिलने, चल। अरे अरे अरे, आ रहा हूँ। ओ भाई, तेरा ओ बे, सिल्वर ये साला कितना बड़ा है बे। ओपी। किधर रखेगा मॉडल अभी इसको? तेरे घर पे रखवा लेता हूँ। ठीक This है was चल। also packed and inspected with great care by Rick. Shout out to Rick. And खुल गया। take a letter. रेड मार दे, अरे भाई रेड। मारता हूँ मारता हूँ। डाल के दिखाएंगे आपको हम। मेरा सिल्वर प्ले बटन का पॉपअप आ गया मॉडल। चलो, हमारा पॉपअप पिपअप कुछ आया नहीं था। चल हो गया तो। बट मेरा मेन सीन वही है ना कि नाम चेंज करना है मुझे। वो कैसा है गाइस? भाई इसकी स्ट्रीम में तो अभी तक नहीं खुला। अबे खुलेगा, टेंशन। 60 सेकंड्स का। क्या बाप है बे ये गोल्डन वाला। एक डब्बा नहीं खुल रहा है, एक डब्बा ये। क्या है इसको ये? मैं सिखाया इतना सब साला, कब से एक डब्बा खोल रहा है बता। साइज देखो गाइस, माँ कसम। ओ भाई, इतना हल्का है उसके सामने। उसके सामने हल्का है। वो अबे, पर बहुत हल्का है गोल्डन। सिल्वर बहुत हल्का है ना। क्या लगा? गोल्ड। कैसा है यार गाइस? मजा आ गया यार, सब आप लोगों की कृपा से। कितने टाइम में आया मॉडल ये? बहुत टाइम लगा, हम आलसी हैं आपको पता है। नहीं नहीं, तू तेरे अप्लाई करने के कितने एक टाइम बाद आया? हमारा नाम भी लिखा है यार, क्या सही। ओहो क्या लग रहा है यार गोल्ड। कतई जल्दी तो सेक्सी। दे, अभी निकलने वाला है देख। हैशटैग कतई सेक्सी इन द चैट। साला देखने से पहले ही बोलता है सेक्सी लग रहा है। ओ भाई भाई भाई। ओ भाई। थैंक यू सो मच गाइस। अभी क्या बोलूं यार, फाइनली आप तेरे लोग को पास तो कुछ हम तो बड़ा है। इतना ज्यादा थैंक यू बोला है, और हर बार बोलो तो कम ही है। तो अबे मॉडल, बोलना। क्या बात है यार, क्या कॉन्ग्रेचुलेशंस बात है, भाई, क्या कॉन्ग्रेचुलेशंस जोड़ू है भाई। भाई। थैंक यू तू सो भाई मच। साहब, बता देते हैं हमारी। यू डिजर्व ये देख दिस भाई, ओवेस, क्या ये क्रेजी कुर्सी मैंने बंदा है। इनके लिए ली है, समझ रहा है तू? अच्छा समझ गया हाँ सर। तो समझ जा बाकी। ठीक है, सॉरी सर, अगली बार से नहीं बोलूंगा। ओ भाई, देयर इट इज, फाइनली। बहुत बड़ा है वे गोल्ड। बहुत बड़ा है गोल्ड, हाँ सिल्वर से। बे। मुझे खुद को नहीं पता था इतना बड़ा है। डायमंड बहुत बड़ा होगा ना। पबजी चैलेंज, कांग्रेचुलेशंस ब्रदर, थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू सो मच एवरीवन। डायमंड फाइनली ऐसे थोड़ी तेरे आता है, पास कुछ डायमंड तो तो बड़ा बहुत है। पावर का। ए थग, क्या बोल रहा है अगवा। फाइनली तेरे पास कुछ तो बड़ा है। अब मैं नाचूंगा, ये बात पे नाचूंगा। ए लव यू ऑल गाइस। भाई बहुत सही चीज है यार ये दोनों, देख रहे हो कलर सब। एक दे दे अभी, चल एक दे भाई दे, गोल्ड गोल्ड वाले वाला का जो दे लग देना। रहा है ना देखने से ही यार। वो जब सिल्वर के सामने रखता गोल्ड हूँ ना, वाला दे तब दे। उसका वो डिफरेंस पता चलता है, एकदम खतरनाक वाला।